क्या होगा जब एक एक्टिवा के ऊपर रोड रोलर को चला दिया जाए? तेरा क्या होगा कालिया? मुझे नहीं पता है, मुझसे मत पूछो ना। कैसे अगर आप भी अपने इंडियन आर्मी से दिल से प्यार करते हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब भी कर देना। अगर नहीं करोगे तो मैं तो ये समझूंगा कि आप अपने इंडियन आर्मी से दिल से प्यार नहीं करते हो, इसलिए कर दो यार, पे क्लिक ही तो करना है। तो गाइस इस एक्सपेरिमेंट को किया मिस्टर ईडन हैकर ने। तो सबसे पहले हमने एक्टिवा को रख दिया है, अब रोड रोलर को चलाते हैं। एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पहली बार में रोड रोलर ने इस एक्टिवा की क्या हालत कर दी है यार। एंड ऐसा ही 10-15 बार चलाने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं एक्टिवा की क्या हालत हुई है यार।